बेटे मेरी शादी पे तो घोड़ी ने पी लिया पेट्रोल। स्मेल हुई पड़ी है रूम में, कभी नहा भी लिया करो दोनों। लीला देख, मैं तो 4 दिन पहले ही नहाया था, इसको 5 दिन हो गए, इसको क्या है? और आधा घंटा है तुम दोनों के पास, फटाफट नहा लो, नहीं तो मुझसे बुरा कोई नहीं। इससे बुरा तो वैसे भी कोई है ही नहीं। पापा यार कैसे नहाऊं मैं, पता कितना गर्म पानी आ रहा है टैंकी से। बेटे मैं तो खुद सुबह से हगने नहीं गया, अगर धो लेता नीचे वाला हिस्सा साथ में ही फ्लश हो जाता। क्या करें फिर? जुगाड़ तैयार है।